आपकी भी वॉशिंग मशीन इस प्रकार साउंड कर रही है तो इसमें सिर्फ एक ही प्रॉब्लम हो सकता है, इसका मैकेनिज्म खराब है, यानी कि गियर बॉक्स खराब है। तो इसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं गियर बॉक्स खराब है? सबसे पहला रीजन होता है इस प्रकार साउंड करना। जो इस प्रकार साउंड कर रही है उसका पहला रीजन होता है गियर बॉक्स खराब होना। दूसरा रीजन होता है जब आप मशीन की बैक साइड आएंगे तो ये कवर लगा होगा, इसमें आप देखेंगे इसके कवर को, ये जो कवर होता है इसको हम खोलेंगे तो ये अगर इस प्रकार से आपकी मशीन डस्ट फेंक रही है, इसके कवर पे लग रही है, तो गियर बॉक्स कटा होने की आवाज होती है, जो गियर बॉक्स खराब हो जाता है। मैं मशीन को झुका के दिखाता हूं, ये देखिए इस प्रकार अगर एरिया है आपका, इस प्रकार मशीन ने डस्ट के साइड में वाटर फेंका है, क्योंकि ये लीक हो जाता है नीचे से, इसलिए जो वाटर होता है ना वो नीचे लीक होता है और जब मशीन चलती है तो चारों तरफ ये पानी फेंकती है, तो ये पानी के स्पॉट बन जाते हैं आपके। तो ये दूसरा रीजन होता है ये आइडेंटिफाई करने का गाइस। तो गाइस वर्लपूल वॉशिंग मशीन का मैकेनिज्म कुछ इस प्रकार से दिखता है। ये देखिए गाइस, ये हमारी पुरानी वॉशिंग मशीन का है जिसमें हमने पहले चेंज कर चुके हैं। ये यहाँ पर इसकी शार्प लगी होती है, ये हमने ब्लेंडर से काट के इसकी शार्प निकाल दी, क्योंकि ये निकलता है ऐसे नहीं, इसको काट के ही निकाला जाता है क्योंकि ये काफी हार्ड होता है। और दूसरी बात गाइस, अगर आपने हमारी वर्लपूल वॉशिंग मशीन हाउ टू रिमूव अ गियर बॉक्स वाली वीडियो नहीं देखी है तो मैंने 2 पार्ट उस पर बना रखे हैं, कंप्लीट प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप। डिस्क्रिप्शन और आई बटन में लिंक है, उसको आप वॉच कर सकते हैं और इजीली अपनी ये प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइस।